तुम्हारे घर वाले कौन सा आ गए? अगर तुम दोनों को कोई लेने नहीं आने वाला तो पुलिस तुम्हें घर छोड़ सकती है। पुलिस वैन में बैठेंगे, मजा आएगा। अब यहाँ तुम भाग कर आई। तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें कहीं लगी तो नहीं ना? तुम्हें कहीं चाकू, गोली या किसी भी किस्म की चोट तो नहीं लगी ना? मैं ठीक हूँ।